बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू अनदर व्लॉग। अल्हम्दुलिल्लाह आज राजिया गांव का विज़िट करेंगे और राजिया गांव का विज़िट करने आया हूं मैं अभी। तो यहां पर बारिश हो रही है और आपको पता है कि 2-3 दिन से जो है ना बारिश शुरू है, तो बारिश भी हो रही है और काफ़ी दिन से जो वीडियो भी अपलोड नहीं हुई। तो मेरी कोशिश थी कि आज मैं जो है ना राजिया गांव का विज़िट करूं, लेकिन हल्की हल्की बूंदाबांदी हो रही है, लेकिन कोई बात नहीं, करेंगे। ये है कि किसी से बातचीत जो है ना वो नहीं होगी, और बाकी ये है कि हम गांव को विज़िट कर सकेंगे। आ जाएं, आज गांव का विज़िट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जनाब आप सबसे माजरत, जिन्होंने कमेंट किए थे कि मेरा गांव विज़िट करें, सारे गांव इंशाल्लाह विज़िट करेंगे। जिस भाई ने मुझे कमेंट किया ना वीडियो पे कि मेरा गांव विज़िट करें, जनाब आप सब का होगा इंशाल्लाह। थोड़ी सी मसरूफियात थी, इस वजह से मैं नहीं कर सका। थैंक यू, आप बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, आपका बहुत शुक्रिया। तो चलें स्टार्ट करते हैं वीडियो, आ जाए। मैं गांव में पहुंच गया हूं जी, राजिया गांव। इसके अंदर आ चुका हूं और अभी इसका विज़िट करते हैं बाहर से। और बात करें इस गांव की आबादी की, टोटल यहां जो आबाद लोग हैं उनकी तादाद है जी 3523। इस गांव का विज़िट करते हैं, राजिया गांव, देखते हैं किस तरह का है। तो आ जाए, बारिश भी हल्की हल्की हो जाए।